वेलकम बैक टू माय ब्लॉग गाइस। तो कैसे हैं आप सब लोग? होप करता हूँ सब बढ़िया होंगे और बढ़िया रहना। तो गाइस बहुत दिनों बाद हम लोग वापस आ चुके हैं चैनल पे, कम से कम 1 साल बाद आ गए वीडियो बनाने। तो एक सरप्राइज़ है, ये देखो अपना बाइक में अपग्रेड होने वाला है, परफॉर्मेंस अपग्रेड। ठीक है, ये एग्जॉस्ट है। ठीक है, तो ये मैंने मंगाया स्काईबॉय शॉप से। तो इसके अंदर कौन से एग्जॉस्ट है वो तो मेरे को पता है, लेकिन अभी एग्जॉस्ट अभी तक अनबॉक्सिंग नहीं है। 2 दिन से आगे पड़ा हुआ पैकेज, अभी तक सील पैक सब एकदम देख सकते हो। तो साथ में अनबॉक्सिंग करेंगे, गाड़ी पे इंस्टॉल करेंगे, घर पे इसे इंस्टॉल करना है वो भी बताएंगे। तो वीडियो पे बने रहना। तो फिलहाल चलते हैं इसको अनबॉक्स करते हैं, चलो अपना काम करते हुए। सुबह देखो ऑटोमोबाइल इंजीनियर बैठ चुका है काम करने के लिए। भाई कहाँ सीखा था तू? ऐसे नहीं, अपना गैरेज क्या, अपना गैरेज। पहले हम लोग एलन की चाहिए, पहले हाँ अपना हाँ, वाली खोलना ये देख लो ट्यूटोरियल देख लो आप लोग अच्छे से एकदम। यूट्यूब में नहीं मिलेगा कहीं पे। असली यूट्यूबर तो हमारा नहीं यार भैया। हाँ भाई ना, इंजीनियर यूट्यूबर सब। भाई कुछ उनको कोई टकला का याद आ रहा है इससे। क्या तक लगा? इंजीनियर है, यूट्यूबर है, और भी कुछ है क्या? नहीं हो तो बता सकते हो। नहीं उधर वाले खोलो, उधर वाले खोलना होगा। अंडरबेली खोलना पड़ेगा। भाई इसका अंडरबेली बहुत मस्त है, देख देख कितना फ्लेक्सिबल है। टूटेगा उतना ही जल्दी, लेकिन हाँ गाड़ी इतना भागता क्यों है, इतना हल्का इसके लिए। फाइबर से बहुत हल्का है ना इसका, बहुत फ्लेक्सिबल है, इतना जल्दी नहीं यहाँ होगा। तेरा कूलेंट कम किया है। कूलेंट है पर डाल दे। हाँ, खोला तो डाल ही दे। अभी नहीं है ही नहीं ना शायद, है क्या यहाँ पर नहीं है। गैराज में होगा तेरा। कूलेंट डाल देना भाई, कूलेंट कम जाएंगे। इंजन इंजन देखो। अंडरबेली साइड सुबह अंडरबेली खुल चुका है। देखो भाई बिना अबे हट ना बे। हट, ये अच्छा सुपर बाइक लग रहा है। अंडर वाले में मत लगाना, ये कितना मस्त लग रहा है। अब वो पाइप लगेगा और मस्त लगेगा। कलर है ना इसका। भाई अब खोलना हमको। ये ऑटो सेंसर क्या क्या? ऑटो सेंसर, ऑटो सेंसर, हम्म, ऑटो सेंसर या ऑटो ऑटो सेंसर? सेंसर ऑक्सीजन। अच्छा सुबह देख सकते हो अब ऑटो सेंसर कब आ रही है। रुक जा, इसके लिए ये ले जाना पड़ेगा स्क्रूड्राइवर। इसको बहुत आराम से खोलना पड़ेगा। ये गया तो फिर खत्म टाटा बाय बाय। तो हथियार निकाल रहा अपना। हमको तो पूरा बाइक हमको रिम पे बहुत मस्त लग रहा है। वो वहाँ से रहता है, ऊपर वाला, ऊपर वाला। हाँ है तो। अभी भी नहीं खुला। हाँ कनेक्शन खोलना है, ये प्लग से खुला। वो स्क्रू से ही कर तभी हो। इसी में टाइम लग गया थोड़ा। वो पॉइंट छोटा छोटा स्विच है ना वो। तो रेस भी तो नहीं हो रहा। रुक जा, ये देखो ऑटो सेंसर खुल चुका अभी। उसको खोलना जरूरी है। किसको? उसको मत निकाल, वो नहीं छोड़ दे। निकालना होगा, निकालना होगा। हाँ हाँ वो बोल्ट लगेगा ना उसका। ये जो बोल्ट ये दोनों बोल्ट है ना। ये देखो अब खुल, ये नहीं खुलेगा। क्यों नहीं खुलेगा? सुबह से ऑटो सेंसर खोल चुका है। खुलेगा खुलेगा। ये बेंड पाइप से खोलना पड़ेगा। ये नहीं खुल रहा भाई, बहुत टाइट है। टाइट हो गया है। जब मैं हीटर बोलते हैं ना। हट रहा सुबह जब स्टॉक हीटर कब आ रही है? मतलब हेडर ये फुल सिस्टम ऐसे आता है। हाँ R15 रुक जा, इसको तब से खोलना पड़ेगा। हाँ देख के कंट्रोल और इमोशन ब्रो, हम जान रहे घर। हैं है तेरे को। होता है। ये वाला लूज हो गया। अभी अगर मान ले वो अभी बाद में खत्म हो गया, ये तो ऐसे खुलेगा ये। ऊपर ऊपर खुलेगा, ऊपर की तरफ। लॉक एक इधर इधर एंटी का क्लोज खुलेगा ना, ऊपर तरफ होगा। ऊपर जाएगा।
रिकॉर्ड ले रहा वीडियो। वीडियो कर रहा था। दे दे हट, खुल जाएगा बस। पूरा नहीं खोलना, पूरा नहीं खोलना पूरा नहीं खोलना, ना। हल्का। ओ अच्छा हाँ, पूरा खोलना। पीछे गाड़ी हाँ सुबह जब इसका पिछवाड़ा का बारी, पिछवाड़ा पिछवाड़ा एग्जॉस्ट का पिछवाड़ा। एग्जॉस्ट का पिछवाड़ा। अरे निकाल। हाँ अच्छा, नाप पे लेते हैं। पीछे वो लगाना पड़ेगा, स्लिप ना हो। स्लिप ना, स्लिप स्लिप। कलाकारी यार तेरा सुपरस्टार देसी का। हो गया, हाथ से खुल जाएगा। वो पीछे लॉक सिस्टम है, और क्या करना होगा। ओ कितना बज रहा है बोल। देख के 3:50 सब रखना हो अच्छे से। तो जाना कितना बजे? हाँ ठीक है, चलो लग जाएगा तो हो जाएगा। खुल गया। फिर ला कर, मुझे ला कर ऊपर लाके छोड़ दे, ऊपर लाके छोड़ दे, ऐसे ऊपर लाके छोड़ देना, ठीक है? मेरे पास है, चल छोड़ दे, छोड़ दे। So, अरे, guys, खुल गया। पिछवाड़ा। मेरे पास रॉक रिटेक कैसे लिया जाता है? इसको रख behind the scenes। अरे इसकी इधर रखना था। चल जाओ, अब ये खुलने दो। इस स्टिक खोल। पकड़ के ना, भारी है। भारी है गिड़े का धाप करके। दाम वो आ जाए। उधर से करनी तो वहाँ पे मत आगे रख थोड़ा। पकड़ ले क्या इसको? स्क्रू वहाँ पे रख तो कुछ वो आगे। सब एक जा रहा है। सब एक जा रहा है। नहीं तो अभी ये खड़ा गया ना बस। शॉक लगाने वाला था। बहुत बढ़िया रे। भारी होगा नहीं, वेट रिडक्शन होगा अभी। ए भागेगा 200। ये है, ए खुल गया। ये क्या है? ए दे ये क्या है? ये क्या है? अंदर है। ए भाई सही लेके जा रहा है। इसका ऑडियो है। खुल जा। ये पकड़ जा, ऊपर जा। हट। उनको ये था क्या गैस्केट? नहीं, हो सकता है शायद, देख। हाँ ये बोला हाँ स्टील टाइप का है। होगा वो, देख ऊपर में। हाँ कुछ नहीं है, तब नहीं होगा देख। नहीं होगा नहीं है। हाँ ये मस्त लग रहा है। वहाँ से बोलो दे तो एक्स्ट्रा जो नट है। कौन सा वाला? नहीं वो नहीं, वो जो क्या इसमें पॉलिथीन पैक में। कितना वो स्प्रिंग दिया है? एक ही स्प्रिंग दिया है। हाँ एक ही तो स्प्रिंग होगा ना। एक स्प्रिंग होगा यहाँ पर। अरे तो वो एग्जॉस्ट वाला में होगा, एग्जॉस्ट वाला डिब्बा में मतलब। इसमें तो इसका वाला दिया है, ये वाला। और इसके यहाँ का वो उसमें होगा, एग्जॉस्ट में होगा। ये एक लग चुका है यहाँ पर। अबे दाप ले पहले, कहाँ से तेरा सुविधा वहाँ पे? क्या सुविधा होगा? वो यहीं पर नाप लगे। चुका है पहले। दाप ले। यहीं पर लगेगा। वही सोच रहा हूँ। दे वो दो नट दे। रुक जा ऐसे वो हो ना। ज़्यादा बाहर रहेगा लग रहा है। हाँ ये बाहर रहेगा, नहीं तो वो लीवर में लगेगा। नहीं तो देख। तो ऐसे बेंड ठीक करके है मारिए। ठीक है। डेंट पे इंस्टॉल हो रहा है अब। ये चल रहा है। ए ऐसे रखे स्टार्ट करना है गाड़ी का। ना अभी स्टार्ट नहीं करेंगे, चेकिंग लाइट जलेगा। तो आइडलिंग में तो रखना ही होगा ना। अभी एग्जॉस्ट लगा के अरे अभी नहीं, अभी करेगा, अभी नहीं करना है। अब ऐसे रेड लाइट जल गया ना, हालत खराब हो जाएगा। चल ओला खोलना पड़ेगा, ऑटो सेंसर। इसमें रहेगा ना, बहुत आवाज लगेगा कान में। ऑटो सेंसर तो खोलना पड़ेगा। चलो ऑटो सेंसर खोलते हम लोग, फिर मिलते हैं। देखा गाड़ी नहीं लगाएंगे। ये देखो ऑटो सेंसर, ये है मेन चीज़, ये लग गया है।
सो गाइस देख सकते हो, ऑटो सेंसर सो गाइस देख सकते हो यहाँ पे ऑटो सेंसर लग रहा है अभी। इसको ले नहीं कर सकते। वेट कर ले, उल्टा उल्टा करेंगे ताकि रुक जा। आई तो ये वाला ऊपर तरफ रुक जा। हाँ नीचे तरफ है, ऐसे वाला। नहीं रुक जा हम देखें। एक पिन तो ये चीज तो ऊपर ऐसे रहेगा, रहेगा। नहीं रहेगा, इधर ऐसे रहेगा। इधर ये वो जो पॉइंटर है वो ऊपर तरफ रहेगा। हो गया, यहाँ पे रख, यहाँ पे रखो ना। बस सब हो गया। हो गया। इसका स्प्रिंग का वारी ज़्यादा ही बाहर लग रहा है मेरे को। नहीं ये बाहर होगा, इसे घूमेगा ना। रुक जा ऐसे नहीं रुक जा लीवर में लगेगा नहीं। स्प्रिंग बाद में लगाएंगे। रुक जा, ये लीवर स्प्रिंग बाद में लगाएंगे। ये नट किसका खड़ा? ये सही है। ये नट का वो एग्जॉस्ट कर, मतलब स्टॉक एग्जॉस्ट कर। हाँ यहाँ पे लगा, ये देखिए अंदर कौन ये इधर था ना, उतना नहीं होता। देख इसका ये सब देख, ये दूर से दिखाते मस्त लग रहा है, मस्त लग रहा है। स्टील कर रहा है नीचे से ऐसे, लेकिन ऐसे अंडरवेल है ना, अंडरवेल से ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बिना एग्जॉस्ट का सिर्फ बेंड पाइप और सिर्फ बेंड पाइप लगा हुआ है। बेंड पाइप, हाँ नहीं हेडर हेडर लिंक पाइप ये दोनों लगा, लेकिन मस्त लग रहा है। अब आएगा ना, अब सिस्टम में ना। ये देखो आई कार्बन, एलन की लगेगा ना। कार्बन एक मिनट रुको। हेलो अरे चल रहा है नल्ली में भाई, सीन हो जाएगा। क्या खोल रहा टीवी को लगा है? अबे लगा खोला ना, लगा के लगा के नहीं खुला सही से, बहुत पीछे हो जाएगा। अब वो अंदर तरफ हो जाएगा ना, फिर हाथ घुसा खोलना होगा, दिखेगा भी नहीं। पकड़ लेगा। देखो बीवी की तरह सुनते हुए पूरा पटाखा पटापट ये रुको इसको नीचे मत रख, अभी नट अंदर है। काबो फाइबर है ये। आएगा, निकलेगा। रुक जा रुक जा उतना हड़बड़ी मत कर। दे बंद कर नाडे सिस्टम बंद कर। रुको बताओ कैसा फील लग रहा है? उल्टा कर। नहीं ये नहीं लगेगा। अच्छा ये घूमेगा, थोड़ा घूमेगा। ये चीज़ तो पूरा बाहर तरफ रहेगा, ये लाइन पे एकदम सीधा रहेगा। पीछे से देख जा, रुक देखो हल्का से घुमा, और से घुमा, और घूमे, और थोड़ा घूमेगा। दे पकड़, छोड़। सही है ना? अब सही है, हो गया। ये और थोड़ा इधर कर, ये चीज़ तो लग रहा है वहाँ पर। थोड़ा घूमे ट्रिगर दे। ब्रेक में कुछ ये नहीं। ना, वो नहीं लगेगा। इतना ही है लास्ट। ठीक है, देख तो हो गया ना। फिर लग गया, स्टार्ट कर दे। भाई साउंड देखो, साउंड आ रहा है। साउंड तगड़ा आ रहा है। इसी से लुक देख, ओहो पिछवाड़ा हटा अपना। अब हाईवे में मरेंगे। यहाँ पे साउंड चेक करने के लिए रुक जा।
सारखं आलं पुट मळे गेले स्टील कहीं का आवाज़ कर रहा है। तो गाइस तो वीडियो आप लोगों ने देख लिया इसके वजह तो उसको इग्नोर कर रहे चल। तो ब्लॉग कैसा लगा बताना। एग्जॉस्ट इंस्टॉल किया ये देखो, ये फिर मेरा R77 एग्जॉस्ट का मॉडल है। तो आवाज़ तो सही कर रहा है। अब इसका टॉप स्टूडियो सब निकालेंगे हम लोग, ठीक है। अभी देख ये रिड्यूस होगा ना वेट। तो अभी इंस्टॉल हुआ है। इसका बाद देखो और भी तगड़ा ब्लॉग आने वाला है। हम लोग आ गया वापस यूट्यूब चैनल, करण भी आ गया, ठीक है। तो आज के लिए ब्लॉग एंड करते हैं। तो सी यू सून ऑन द नेक्स्ट ब्लॉग। सो राइट से स्टे सेफ, पीस।